हाय गाइस, ये देखिए हम यहाँ पर आए हुए हैं टेंपल के पास। बहुत अच्छी जगह है, यहाँ पर खूबसूरत जगह है। मैं आपको व्यू दिखाता हूँ पीछे से, बैकग्राउंड देखो आप। ये देखो आप ट्रीज देख सकते हो, ये कितने खूबसूरत और बड़े बड़े ट्रीज हैं। ये देखो ऑसम। बहुत खूबसूरत जगह है, बहुत ज़्यादा ऑसम व्यूज़ है यहाँ पे। फुल नेचर है, फुल नेचर जिसे कहते हैं।